दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है, दुनिया में जानवरों की अनगिनत नस्लें मौजूद हैं। जैसा कि आए दिन बायोलॉजिस्ट नई से नई नस्लें खोज करने में लगे रहते हैं। लेकिन दोस्तों आज के इस एपिसोड में मैं आपको दुनिया के ताकतवर तरीन जानवरों के बारे में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से कबल सभी नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नंबर 1, मस्क ऑक्स। दोस्तों ये जो मस्क ऑक्स आपको नजर आ रहा है, ये एक हैरी जानवर है। ये दुनिया के आर्टिक रीजन में पाया जाता है। सर्दी के मौसम में ये जानवर अपने सींगों का इस्तेमाल करके थिक आइस में डिविंग करता है और बर्फ के नीचे दबे हुए पौधों को अपने सींगों से बाहर निकाल कर खाता है। मौसम गर्मा में इसकी खुराक फूलों और घास पर मुश्तमिल होती है। ये जानवर ज्यादातर ग्रीनलैंड, अलास्का और अफ्रीका में पाए जाते हैं। ये जानवर बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है क्योंकि ये जिस ठंड को बर्दाश्त कर सकता है, इसे बर्दाश्त करने की हिम्मत और किसी जानवर में नहीं है। इसके अलावा ये जानवर अपनी बॉडी वेट से 150% से ज्यादा ताकत लगा सकता है। आमतौर पर ये 900 किलो का वजन आसानी के साथ उठा सकते हैं। अमेरिका में किसी ताकतवर शख्स की मिसाल देने के लिए यू आर स्ट्रॉन्ग एज एन ऑक्स। इन सब सलाहियत के अलावा इनकी अपीयरेंस बहुत ही अनयूजुअल होती है। ये जानवर सच में बहुत स्ट्रॉन्ग है। नंबर 2, लीफ कटर एंट। मुझे मालूम है आप जरूर सोच रहे होंगे कि इस लिस्ट में चींटी कैसे आ सकती है। हकीकत ये है कि ये चींटी दुनिया की ताकतवर चींटियों में से एक है। साइंसदानों के मुताबिक ये एंट एक गोरिल्ला से भी ज्यादा ताकतवर होती है। इसकी वजह यह है कि ये चींटी अपने वजन से 50 गुना ज्यादा वेट उठा सकती है। अगर इस छोटी सी चींटी का इंसान के साथ कंपैरिजन किया जाए तो जितनी ताकत इस छोटी सी चींटी के साइज के लिहाज से इसमें है, अगर इतनी इंसान में आ जाए तो वो अपने दांतों से एक ट्रक को उठा सकता है। मजे की बात यह है कि ये लीफ कटर पत्तों को खाने के लिए नहीं काटती, बल्कि इन पत्तों को अपने घर के फंगस को खुराक मुहैया करने के लिए काटती है। बायोलॉजिस्ट का कहना है कि लीफ कटर की कॉलोनीज में करोड़ों चींटियां रहती हैं और इनकी एबिलिटीज को इंसान सोच भी नहीं सकता। नंबर 3, बिग एनाकोंडा स्नेक। दोस्तों आप सब एनाकोंडा के बारे में तो जानते ही होंगे। ये दुनिया का सबसे हैवी और बड़ा सांप है कि इसमें इतनी ताकत होती है, ये दुनिया के बड़े से बड़े जानवर को भी दबोच सकते हैं। एनाकोंडा को दुनिया के सबसे डेडली जानवरों में शुमार किया जाता है। इसका साइज 30 फुट लंबा होता है और अगर इसके वेट की बात की जाए तो इसका वजन 250 किलोग्राम तक पहुंच जाता है। ये अपने शिकार को दबोच लेता है और पूरी ताकत लगाकर इसे जकड़ लगा देता है। इससे जानवर की मौत हो जाती है। इसकी खुराक जैगवार, पिग्स और बर्ड्स पर मुश्तमिल होती है। ये अपने पूरे शिकार को निगल जाता है, चाहे इसका साइज कितना ही बड़ा क्यों ना हो। एक दफा खुराक खाने के बाद ये कई महीनों तक बिना खुराक खाए जिंदा रह सकते हैं। ये स्नेक सिर्फ अफ्रीका के जंगलात और जू में देखने को मिलते हैं। नंबर 4, राइनासोरस बीटल। दोस्तों आप सबने गर्मियों में ये बीटल जरूर देखी होंगी। इसके ब्लैक रंग और खौफनाक हुलिये को देखकर पहली बार तो इंसान घबरा जाता है। ये अपने सींग्स की वजह से बहुत फेमस है। ये 18 सेंटीमीटर तक ग्रोथ करती है, जिनमें 10 सेंटीमीटर तक तो लंबा इसका सींग होता है। ये दुनिया की पावरफुल क्रीचर्स में से एक है। आप यकीन नहीं करेंगे कि ये बीटल अपनी बॉडी से 850 गुना ज्यादा वजन उठा सकती है। एशिया में बहुत से ममालिक ऐसे हैं जिनमें मेल डायनासोर्स की फाइट करवाई जाती है और इस पर जुआ भी खेला जाता है। मजे की बात ये है कि ये फाइट किसी बॉलीवुड मूवी की क्लाइमेक्स की तरह होती है। एक फीमेल बीटल को लाया जाता है और 2 फीमेल बीटल इसको हासिल करने के लिए लड़ाई करते हैं। जो बीटल फाइट को विन कर लेता है तो हीरोइन बीटल उसकी हो जाती है। दोस्तों है ना ये अमेजिंग बीटल्स। नंबर 5, डंग बीटल। दोस्तों डंग बीटल इस दुनिया का सबसे ताकतवर क्रीचर है। आपको यकीन नहीं आएगा कि इसमें इतनी ताकत है कि ये अपनी बॉडी वेट से 1141 गुना ज्यादा वेट उठा सकता है। अगर एक इंसान में इतनी ताकत आ जाए तो वो लोगों से भरी हुई 6 बसेस को अपने एक हाथ से उठा लेगा। जस्ट इमेजिन ये बीटल अपने साइज के लिहाज से कितनी ताकत रखता है। डंग बीटल जानवरों की वेस्ट को रिसाइकिल करते हैं। ये एनिमल वेस्ट को कैरी करके ले जाते हैं और इनसे अपना घर बनाते हैं और माता डंग बीटल इसी घर में अंडे भी देती हैं। बायोलॉजिस्ट के मुताबिक डंग बीटल इकोसिस्टम में बहुत ही अहम रोल प्ले करती हैं। ये बीटल अपने से कई गुना एनिमल वेस्ट को रोल बनाकर कहीं भी ले जा सकती हैं और तो और ये लोड उठाकर अपने परों से फ्लाई भी कर सकती हैं। दोस्तों है ना ये कुदरत की अजीम निशानी।
दोस्तों आपको इनमें से कौन सा जानवर सबसे ज्यादा मुनफरिद लगा है, हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें। और मजीद ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें, ताकि हम रोजाना की बुनियाद पर आपके लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर हाजिर होते रहा करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।